Hello students, I Rachna Agarwal welcome you all in today's class and the topic which is the book going on is Rainbow class 12th English compulsory book first and I have already made videos on first and second chapter. I hope you might have watched those and today we are going to start third lesson and coincidentally lesson 3 is third thoughts only. This is written by E.V. Lucas. The story is a satirical expression of human mentality for earning money. The story was told to the writer E.V. Lucas by his friend. The narrator in this story is E.V. Lucas' friend, as the author himself says in the first sentence of the story, "This story was told to me by a friend." But it has been retold by E.V. Lucas, who was a well-known journalist, essay writer and novelist. This is an essay, Third Thoughts, and it has been extracted from a collection, The Phantom Journal and Other Essays and Diversions written by E.V. Lucas. The story told in this essay shows how the initiate greed in a man can overpower his desire to do something good for others. You can watch, I have written all this content also, intro I have written for you all. This is a story about satirical expression. Actually, ये जो third thoughts है, लेखक जो है इसके E.V. Lucas, उनके द्वारा written एक collection है, The Phantom Journal and Other Essays and Diversions से ये लिया गया है. ये जो essay है, ये हमें explain करता है कि कैसे जो human के thoughts होते हैं, वो उनकी उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है. इसलिए ऐसे के अंदर जो कहानी है वो इंसान के जो जेन्युइन जो एक स्वभाव होता है ग्रीड का, दूसरों के लिए कुछ अच्छा या बेटर करने के लिए किस प्रकार उसकी इच्छाओं पर वो कंट्रोल कर लेता है और सेल्फ ग्रीड से इम्प्रेस होकर के दूसरों का अच्छा नहीं कर पाता है. कहानी के अंदर जो एक्सप्लेनेटर है वो राइटर का, जो ऑथर का है वो फ्रेंड है, जो स्टोरी का मेन सेंट्रल पार्ट भी है. इस बेसिकली इसके अंदर ये इसका चैप्टर का इंट्रोडक्शन हुआ है. नाउ वी विल कंटिन्यू विद द वर्ड मीनिंग्स एंड स्टार्ट रीडिंग ऑफ द चैप्टर. दिस इज अ ब्रीफ इंट्रो अबाउट दिस चैप्टर. आई होप आप लोगों ने ये लिख लिया होगा, नहीं लिखा तो आप लिख लीजिए. यू कैन पॉज प्ले एंड राइट इट अगेन. लेट मी रिपीट इट फॉर यू शॉर्ट. द स्टोरी इज अ सटायरिकल एक्सप्रेशन ऑफ ह्यूमन मेंटालिटी फॉर अर्निंग मनी. The story was told to the writer E.V. Lucas by his friend. The narrator in the story is E.V. Lucas, his friend, as the author himself says in the first sentence of the story, "This story was told to me by a friend." But it has been retold by E.V. Lucas, who was a well-known journalist, essayist and novelist. The essay Third Thought is extracted from a collection, The Phantom Journal and Other Essays and Diversions written by E.V. Lucas. The story told in this essay shows how the innate greed in a man can overpower his desire to do something good for others. I hope you might have written it. Now let us study the chapter. The story was told to me by a friend. "It is my destiny," said he, "to buy in the dearest market and to sell, if I succeed in selling at all, in the cheapest. Usually, indeed, having tired of a picture or decorative article, I have positively to give it away, almost to make its acceptance by another a personal favor to me. But the other day was marked by an exception to this rule, so striking that I have been wondering if perhaps the luck has not changed and I am, after all, destined to be the most enviable thing, a successful dealer. It happened thus, in drifting about the old curiosity shop of a cathedral city, I came upon a portfolio of water cloud drawings, among which was one that to my eye would have been a possible turner, even if an earlier owner had not shared that opinion or hope and set the magic name with all its initials, so often placed in a wrong order, beneath it.
So till I have read this, and we will be discussing first few word meanings, hard words of this chapter, especially of these paragraphs I am going to explain you. You can write it down. Destiny means fate, bhagya, dearest, most expensive, sabse mahange, cheapest, most expensive, sabse saste, indeed means in fact, vastav mein, decorative means ornamental, sajavati, article means goods ya saman ya koi bhi cheez ya vastu, positively means definitely, avashya hi, acceptance, state of being accepted, swikriti, personal means individual ya vyaktigat, favor means a kind act, abhar ya ehsaan, marked means became distinguished, ulekhniye. Then the next word is exception. Exception means, let me read it for you, a person or a thing that is not included in a general statement. Apvad. Next word is striking. Prabhavshali jise hum kehte hain, impressive. Wondering means thinking, sochna. Destined. Destined means obtained beforehand. पहले से ले लेना और बन जाना. Enviable, according to the chapter, ये कुछ words मैंने इसके अंदर आपको explain किए हैं. Enviable, arousing jealously, जिसे हम ईर्ष्या की जा सके. Dealer means trader, one who trades, व्यापारी. Drifting about, walking with no definite aim, इधर उधर भटकते हुए. And the next word is curiosity shops. Shops where rare and interesting articles are sold. Durlabh cheeze bechne wali dukaan. Cathedral means chief church. Mukhya girja ghar. Portfolio is a kind of folder for keeping drawings or documents. Chitra ya kuch jo important kagaj hote hain unko rakhne ka ek file. टर्नर एक इंग्लिश पेंटर का नाम है. ओके, आई होप यू माइट हैव रिटन. नाउ लेट अस हैव द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस पैराग्राफ. कि ये जो कहानी है, बेसिकली ईवी लुकास जो इस राइटर हैं, उनके एक दोस्त ने उनको सुनाई है, और वो कह रहे हैं कि इट इज़ माई डेस्टिनी, ये उनका फॉर्चून ही है, ये उनका भाग्य ही है. वो बता रहे हैं, फ्रेंड जो है उनके, वो बता रहे हैं कि उन्हें हमेशा जो है सबसे महंगे बाज़ारों में ही अपनी शॉपिंग करनी पड़ती थी, जहां वो अपने माल को, मतलब बेसिकली अपने गुड्स जो होते हैं उनको सस्ते बाज़ारों में, उनको चीपेस्ट मार्केट में उनको बेचना पड़ता था. मतलब परचेजिंग उन्हें हायर रेट पे करनी पड़ती थी, और सेलिंग जो है उनको सस्ते में करना पड़ता था. और यदि इन कोइंसिडेंटली उनको जो बिज़नेस थोड़ा शायद हो सकता है सेंस कम था, जो भी था, और जो राइटर के फ्रेंड हैं वो बता रहे हैं कि इफ़ अगर वो बेचने में पॉसिबल सफल हो भी जाते थे, तो भी क्या होता था, जनरली यूजुअली या वास्तव में क्या होता था कि उनको सस्ते में बेचना पड़ता था. अब ये आगे है, यूजुअली इंडीड हैविंग टायर्ड ऑफ अ पिक्चर और डेकोरेटिव आर्टिकल. वास्तव में जो है वो किसी डेकोरेटिव या ड्राॅइंग्स वगैरह से अब वो मतलब अब टायर्ड हो चुके हैं, मतलब कह सकते हैं कि तंग आ चुके हैं. नाउ ही इज़ थिंकिंग कि अब उन्हें अवश्य ही ऐसा लगता था कि किसी को दे देना पड़ेगा, क्योंकि वो बहुत दिन तक उनके यहाँ पड़ी रहती थी, शायद बिक नहीं पा रही थी, तो वो जो है सस्ते रेट में या कम रेट में उनको दे देना पड़ता था. और जो उसको परचेज करता था, तो उसके लिए भी उनको लगता था कि वो पर्सनल फेवर मेरे पे किसी ने उसको, दूसरा व्यक्ति जो है उसको दे करके मैंने जो है एक व्यक्तिगत जो है पर्सनल एहसान मुझे मानना पड़ता था. तो बिजनेसमैन का जैसा ये उनका फ्रेंड है, जो महंगे मार्केट से सामान खरीदता था और सस्ते में उनको बेचना पड़ता था, और अगर बेच भी देता था, क्योंकि वो शोपीसेस वगैरह काफ़ी दिन तक शॉप में रहते थे, और जब कोई उसको परचेज़ कर लेता था, तो ऐसा लगता था कि ओ, मेरे से परचेजिंग करके आपने बहुत अच्छा मेरे पे एहसान किया है. बट कुछ दिन पहले की ही एक एक्सेप्शनल केस हुआ, एक अपवादजनक मैटर हुआ, जिसको वो मार्क कर रहे हैं, उल्लेखित कर रहे हैं, जो उल्लेखनीय बन गया, कि वो भी इतने इफ़ेक्टिव वे से कि वो सोचता है कि कहीं वो उसका फेट जो है वो तो नहीं चेंज हो गया, उनका भाग्य तो नहीं कहीं चेंज हो गया.
और आखिरकार एक सबसे अधिक जो जलन वाला योग्य जीव बन जाता है, मतलब कि वो अपने आप में एक सक्सेसफुल डीलर बन जाता है। अभी यहाँ तक हम देख रहे थे कि जो फ्रेंड है वो एक सक्सेसफुल डीलर नहीं है, बट एक ऐसा रिमार्केबल, एक एक्सेप्शनल डीलिंग वो कर लेते हैं जिसको वो मार्क कर रहे हैं और बता रहे हैं कि वो एक भाग्यशाली बन जाते हैं जिससे उनको जलन हो सकती है और वो एक सक्सेसफुल डीलर बन जाते हैं। एक्चुअली ये पूरा चैप्टर है इसके बारे में, जैसे जैसे हम चैप्टर में आगे जाएंगे आपको स्टोरी समझ में आती जाएगी। ये एक्चुअली इस तरीके से हुआ, इट हैपेंड लाइक सच, इंटरेस्टिंग अबाउट कि एक ओल्ड क्यूरियोसिटी शेप जो कैथेड्रल सिटी है, मतलब एक बड़े गिरजाघर वाली जो सिटी है उसमें जो एक क्यूरियोसिटी शॉप है, क्यूरियोसिटी शॉप में जैसे मैंने आपको वर्ड मीनिंग में बताया, जहाँ पे रेयर आर्टिकल्स मिलते हैं, एंटीक चीज़ें मिलती हैं, दुर्लभ वस्तुओं की, एक पुरानी दुकान के अंदर वो विजिट कर रहा था और अचानक ही उन्हें जो है एक पेंटिंग वाटर कलर से बनी हुई ड्राइंग जो है एक फोल्डर या पोर्टफोलियो के अंदर दिखाई दी, जिसके अंदर एक ऐसा पेंटिंग था जो एक टर्नर पेंटर हुआ करते थे, बहुत फेमस थे उनकी, वो उनको पॉसिबिलिटी लग रही है कि शायद उनकी आंखों में एक, उनको जो चित्र देखा उनकी आंखों ने दृष्टि के अंदर एक पड़ा, वो टर्नर का पेंटिंग था। मतलब चाहे वो कि उसके जो पुराने ओनर्स थे उस पेंटिंग के, उन लोगों ने ऐसा नहीं सोचा होगा क्योंकि उसके ऊपर जो नीचे इनिशियल्स किए हुए थे पेंटिंग के नीचे, एक जादुई तरीके से किए हुए थे, कुछ डिफरेंट फॉर्म में टर्नर जो है इनिशियल्स करते थे, और वो जो पुराने ओनर्स थे पेंटिंग के जो मालिक थे उनको इस चीज़ का शायद आशा नहीं थी, उनको इस चीज़ की जानकारी नहीं थी। मतलब कि नीचे जो पेंटिंग किया था वो बहुत बार गलत क्रम में टर्नर जी जो है कर देते थे, और ये चीज़ आइडेंटिफाई कर लिया ईवी लुकैस के फ्रेंड ने, तो अब शायद वो इस पेंटिंग को खरीदेंगे, ऐसा कुछ इस स्टोरी के अंदर अभी आगे आएगा, बट दैट वी विल डू लेटर ऑन, अप टू हियर वी विल अंडरस्टैंड दिस मच ओनली। आई होप यू विल लाइक माई वीडियो, थैंक यू।